Oh.
Thank you.
Amen.
ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਨਾਮ ਜਪਾਂ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੇਦ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਉਸੇ ਰਸਤੇ ਨਾ ਫਿਰੇ, ਸੰਤ ਧਰਤੀ ਕਿਤੇ ਰੁਕੇ, ਦੇਖਿਆ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਸੇਠ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਕਰੋ, ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਨਾਮ ਜਪੋਗੇ? ਲੋਕੀ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨੀ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਵੀ ਬਲਦ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਬਲਦ ਨਾਲ ਪਿਆ ਵਾ। ਤੇ ਕਈਆਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਬਲਦ ਨਾਲ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ? ਤਾਂ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹ ਉਹ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਸੇਠ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸੁਨਿਆਰੇ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਥੇਰਾ ਕਿਹਾ ਸੇਠ ਜੀ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਕਰੋ, ਪਰ ਇਹ ਮੰਨੇ ਨੀ ਹੈਗੇ। ਤੇ ਉਸ ਵਕਤ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਨੇ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਿੱਚ, ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਚਾਰ ਪਾਵ ਦੋਏ ਸਿੰਘ ਅਬ ਕੀ ਬਖਸ਼ ਪੰਦੇ
ਸਰਾਤ ਦੁਇਤਾਈ ਤਾਇਆ ਕੇਲੇ ਹੋਏ ਸੋ ਮੁਰੀ ਦਤ ਮਿਤ ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਰਦਾਸ ਓਅੰਕਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਏ ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਪ੍ਰਥਮ ਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੁਰਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸਿਆਂ ਹੋਈ ਸਹਾਏ ਅਰਜਨ ਹਰਿ ਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ ਸਿਮਰਉ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਈਐ ਜਿਸ ਜਿਠੈ ਸ਼ਬਦ ਪੁਜਾਏ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਐ ਕਰਨਾਉ ਨਿਧਿ ਆਵੈ ਧਾਏ ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਏ ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੇ ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਚੌਹਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੀਆਂ ਚਾਲੀਆਂ ਉੱਤਿਆਂ ਹੱਠੀਆਂ ਜੱਪੀਆਂ ਤੱਪੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਵੰਡ ਛਕਿਆ ਦੇਗ ਚਲਾਈ ਦੇਗ ਵਾਹੀ ਦੇਖ ਕੇ ਅੰਡਿਠ ਕੀਤਾ ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਤਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਾਏ ਗਏ ਖੋਪੜੀਆਂ ਲੁਹਾਈਆਂ ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹੇ ਤਨ ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਰਾਏ ਗਏ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹਾਰਿਆ ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਨਾਲ ਵਾਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਿਆਵੇ ਜੀ ਦਿਆਵਣ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੇ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰਿਸ਼ਿਆ ਰਿਆਇਤ ਦੇਖ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬਿਰਧ ਕੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ ਕੇਸ ਦਾਨ ਰਹਿਤ ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ ਦਾਨਾ ਸਿਰ ਦਾਨ ਨਾਮ ਦਾਨ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜੀ ਕੇ ਇਨਾਨ ਚੌਂਕੀਆਂ ਝੰਡੇ ਗੁੰਗੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾ ਮਤ ਉੱਚੀ ਮਤ ਤੇ ਰਾਖੀ ਆਪ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਬਖਸ਼ੋ ਹੇ ਨਿਮਾਣੀਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀਓ ਨਿਦਾਣੀਆਂ ਦੇ ਤਾਣ ਬਿਨਤੀਆਂ ਦੀਓ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ ਨਰ ਘਰ ਦੇ ਸੇਵਕ ਸਰਦਾਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੇ ਹੋਏ ਸਵਾਸ ਤੋਂ ਪਰਲੋਕ ਗਮਨ ਕਰ ਗਏ ਸਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕੂਲ ਸੇਵਕ ਸਮਾਰੋਹ ਨੂੰ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਵਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਕੀਰਤਨ ਕਰਵਾਏ ਸਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਬੜੀ ਸ਼ੁਭ ਬਾਣੀ ਸਾਨੂੰ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨੀ ਹੋਈਆਂ ਬੇਅੰਤ ਫੁੱਲਾਂ ਬਖਸ਼ ਜਾਣਗੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਪਿਛੜੀ ਹੋਈ ਰੂਹ ਦੀਪ ਕਾਲ ਆਪਣੇ ਪਾਵਨ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਵਰਤਣਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਪਿੱਛੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਪਹਾੜਾਂ ਮੰਗਣ ਦੀ ਸਮਰੱਥ ਵਰਤਣੀ ਸਮੂਹ ਕਰੀਓ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪੰਚਮ ਕੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੀ ਦੇਖ ਸੱਜ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਵੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਏ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਵਰਤਾਉਣ ਦੀ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ੋ ਪਾਵਨ ਫਰਮਾਨ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਦਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਕਿਰਤਾਰਤ ਕਰੋ ਅੱਖਰ ਵਾਧਾ ਘਾਟਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਨੀ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਕਾਰਜ ਰਾਸ ਕਰਨੀ ਤੇ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੇਲਿਆਂ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਸਿੱਧਿਆ ਵੇ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਏ ਦੇ ਛਾੜ ਸਗਲ ਜੰਜਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਨਵਾਂ ਜੋ ਨਰ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮਾਨੈ ਸੁਖ ਸੁਨੇਹੋ ਅਰ ਪੈ ਨਹੀਂ ਜਾਕੈ ਕੰਚਨ ਮਾਟੀ ਮਾਨੈ ਜੋ ਨਰ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮਾਨੈ ਸੁਖ
स्नेहु अर पैर नि जाके कंचन माटी मन रहाओ नहन दिया नह उस्तत जाके लोभ मोह अपमाना हरख सोग तेरह दियारो नाही मान अपमाना गुरु कृपा जिन नर को कीनी देह जुक्त पछानी नानक लीन प्रयोग बिंद स्यों ज्यों पानी संग पानी गुर कृपा जिन नर को कीनी देह जुक्त पछानी नानक खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। परमात्मा वालों बख्शे हुए सुहासा भोगते हुए परलोक गमन कर गए सन। साढ़े बहुत ही सत्कार जो बड़े भरा सरदार जगजीत सिंह जी संत जो वाहेगुरु ने उन्होंने सुहासा की पूंजी दी सी ओ के चले गए हैं। अज असी उस परमात्मा के फाने विच उन्हां दी अंतम अरदास ते उन्हां नूं सत्ता दे पर फिट करते अकत्र हुए हैं। हे वाहेगुरु सरदार जगजीत सिंह जी संत गुरां नूं अपने चरणों में सुनवास दे दे ते परिवार नूं पाणा पुन्न दा बल दे दे। ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸਥਾਨ ਦਾ ਆਉਣਾ ਜਾਣਾ ਬਣਿਆ ਜੋ ਇਨਸਾਨ ਜਨਮ ਲੈਂਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੌਤ ਅਟਲ ਆਉਣੀ ਡੈਥ ਯੂਨੀਵਰਸੈਂਟ ਮੌਤ ਇੱਕ ਅਕਾਲ ਸੰਸਾਈ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਉਣੀ ਆ। ਪਰ ਜੇ ਮੌਤ ਵੱਧ ਸਿਰ ਆਵੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਤੁਰ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਸਦਮਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਘਾਟਾ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਆ। ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਸਦਮਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਚੱਲਣਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੰਧੂ ਹੋਣਾ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਸੰਧੂ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਘਾਟਾ ਪਿਆ ਉੱਥੇ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਘਾਟਾ ਪਿਆ। ਬੜਾ ਕਹਿਣਾ ਸੌਖਾ ਵਾ ਇਹ ਪਾਣਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਵਾਲੀਆਂ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਾਣੇ ਮੰਨਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਸਦਾ ਭੁਗਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਕਿ ਪਾਣਾ ਮੰਨਣਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ। ਮਾਤਾ ਰਾਜਵੰਤ ਕੌਰ ਜੀ ਜੋ ਮਾਤਾ ਦੇ ਮੂਰਤ ਨੇ ਜਦੋਂ 20 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀ ਸਵੇਰੇ 7 ਵਜੇ ਕਿ ਪੁੱਤ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜਗਜੀਤ ਹੈ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਚੁੱਕੀ ਤਾਂਸੀ ਉਹ ਮਾਂ ਜਿਹਨੇ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਜਿਗਰਾ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸਹਿਆ। ਮਾਤਾ ਹਰਮਨ ਕੌਰ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ 20-25 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਦੇ ਦੋ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਬੁਢਾਪੇ ਦੀ ਡੋਰੀ ਬਣਨਾ ਸੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਬੁਢਾਪੇ ਦਾ ਆਸਰਾ ਬਣਨਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਹੱਥੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਬੜੀਆਂ ਆਸਾਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਈ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭੈਣ ਸੀ ਪਵਿੱਤਰ ਕੌਰ ਜੀ
बेटी नवजोत ते नवजोत बेटी गगन जवाई छड़ा लवजी साडे बहुत ही बड़े प्रास प्रकार जो सरदार रणवीर सिंह जी संधु ते रणवीर सिंह जी संधु सारे संधु परिवार जो अज बहुत बड़े गांव के बच्च मैं तान साहब का कि उन्होंने एडे वे दुख नए जगह के नाल चलिया वा सरदार जगजीत सिंह संधु जिन्हों का मेरी मुलाकात 2008 के हुई सरदार गुरविंद सिंह जी किले का साढ़े सरकार से बड़े फिलहाल उन्होंने मनाया 8 साल के बाकवे में साढ़ा जो प्यार से भरावान इन्ना वधिया इंसान इन्ना वधिया रापड़ा साउ सुभा का कदे किसी ने ना महंगी सस्ती ना उची मेरी गल कहनी और हमेशा ही चाहे उन्होंने अद्धी रात नूं आवाज मारो और दोस्ती की खातर खड़ने वाला इंसान परमात्मा के कुछ हो भी चलता है जाकर खेडों की कामयाबी जाकर हॉकी अकैडमी की कामयाबी के सरदार जगजीत सिंह जी संधु होर का बहुत बड़ा योगदान जो भी कदे उन्होंने कोई भी कोई ड्यूटी लाते असी पूरी करते हर वक्त साढ़े नाल जुड़े रहते और जिन्ना अच्छ बड़ा घाटा प्रभाव हो गया उस तो बड़ा घाटा है जगतों की अकैडमी को पिया जो मैं पूरी वो जिंदगी का पूरी कल्चर रिकॉर्ड कर दिया तो एक ही है कि जगजीत सिंह संधु एक सदी बहुत पैदा होने वाले शख्सियत थे बड़े इंसान जिंदगी आते हैं बड़े चले जाते हैं मेरे सिख भी होते हैं कदे वो ना तो कहता सिख पर नहीं होया इन्नी परिवार सांस अजय कुछ समा पहले साढ़े दो दोस्त जिन्हें सू हमेशा ही सदमा रहना प्रोफेसर कमजीत सिंह जी टुटी गए वो भी साढ़े बड़े नेले साथी से सरदार कमजीत सिंह गरेवाल कनेडा के बच्चों की डेथ हो गई अभी उस सदमे चो अभी बाहर नहीं निकले से कि जगजीत सिंह संधु जी हम परमात्मा का पाना मना के टट के मुकाबला करा परिवार के नाम उठते सुखते खड़ा गए यही असं पल कर सकते हैं तो वाहगुरु के राम करके अरदास करते हैं कि वाहगुरु अपने चरणों में सरदार जगजीत सिंह संधु होरां नूं बल दे इस परिवार को बल दे और औखी घड़ी तो बचाई ये परिवार हसदा हसदा अगे बढ़े तो संधु साहब की याद को ताजा करता रहे परिवार के नाल बहुत सारिया राजनीतिक समाजिक खेल जागत शख्सियत ने दुख साझा किया दुख साझा कर आए ने सरदार रणजीत सिंह जी बिटू मैंबर पार्लीमेंट जिन्हों का इस परिवार के नाल काफ़ी डेढ़ का रिश्ता वा उन्होंने भी इसे चिंता परिवार के नाल दुख साझा किया सरदार तेज प्रकाश सिंह जी कोटली सबका मंत्री पंजाब उन्हीं हमें अपने परिवार के नाल दुख साझा करके गए हैं कोई जरूरी उन्होंने जेमा से इस करके उन्होंने जाना पाया इस तो अलावा श्री अमरीश तिरंगा जी कन्वीनर आम आदमी पार्टी नवी दिल्ली कोई परिवार के नाल दुख साझा करके गए हैं सरदार आवाज सिंह गरेवाल जनरल सकत्तर किसान मोर्चा आम आदमी पार्टी श्री बिक्रम मान जी वो भी हमने परिवार दुख साझा करके गए हैं इस तरह होर बहुत सारिया शख्सियत ने असी कुछ बुलाया बुलावे परिवार के नाल दुख साझा किया जाए तो दुख बढ़ाया जाए बेनती करूंगा मैं सब तो पहले सरदार गुरविंद सिंह जी किला जो सरदार जगजीत सिंह जी संधु होर के बहुत नेड़े के साथी रहे ने इन्होंने तौर पर साडा संधु साला मेल होया और जिस दिन तो मेल होया कदे
एक पल भी असि एक दूसरे तो वक् नहीं हुए ते जदों वक् होया तो जमीन आसमान के फर्क जिन्हें हुए हैं श्री गुरु ग्रंथ साहब की हजूरी बैठी सात संगत जी फतेह बुलाइए वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। अज सानूं सारयां नूं पता ही है कि सरदार जगजीत सिंह संधु के आपां अंतम अरदास दे विच शरदा दे फुल भेट करन लई इकट्ठे हुए हैं। जिथों तक मेरा संधु साहब नाल संबंध सीगा मैं खानपुर बदल के आया सी। इन्हां ने 1997 च नवी जॉब नौकरी ज्वाइन की सी। सरदार जगजीत सिंह संधु MA MPhil बहुत ही उच्ची अते सुची सोच के मालक जारां दा जार रंगला सज्जन हमेशा दूजिआं दी सेवा लई तत्पर रहण वाला कदे भी परवाह नहीं सी करदा जे उन्हां दे कर्ज कदे गल पैंदी सी। छोटे बच्चिआं नूं पढ़न वालिआं नूं किताबां भी लै देणीआं उन्हां नूं सोहणे कपड़े भी लै देणे खेडण वाले बच्चिआं नूं उन्हां नूं स्टिकां हॉकीआं वगैरह भी लै के देणीआं उन्हां दीआं फीसां भी भरनीआं उन्हां नूं लोड़वंद बच्चिआं नूं खेडण वालिआं नूं दुध वगैरह का प्रबंध भी अपनी पॉकेट तो करना। अजिहे विरले ही इंसान होंदे ने उगे समाज सेवी हमेशा समाज की तरक्की बारे लोचते रहिंदे सी छोटे छोटे बच्चों बारे फिक्रमंद रहिंदे सी। मैनू कहिंदे हुंदे सी कि गुरविंदर जे आ बच्चे अपने पढ़ जाणगे चंगे पैरां ते खड़े होणगे तां साडा देश भी तरक्की करूगा। बहुत ही उच्ची सोच रखते सी लंबी सोच रखते सी हमेशा डिवेलपमेंट की ही गल करते सी। खानपुर असी बहुत गूढ़े मित्र भी बने और मित्रता तो छोड़ो बाकी साडा वो बहुत ही प्यारा वीर सी बहुत भरा सी असी 12-14 साल इकट्ठे विचरे हमेशा इकट्ठे ही रहना अंग संग रहना परिवारों के आते जाते रहना। इन्होंने मेरे को घर जाना माता जी को असी आते जाते रहना। खानपुर तो तकरीबन असी डेली ही मिलते सी फिर इन्हों की बदली इतने PAU स्कूल हो गई मेरी बदली उत्थे पिंड किला रह हो गई फिर पिंड तो थोड़ा जहा गेड़ा घट बजता सी कई बार फोन पर गल कर लेंदे सी। 6 महीने हो गए मैं इतने इन्हों को आके भी गया 2-3 घंटे दोपहरे रह के गया हमेशा यही गल्लां करते सी। स्पोर्ट्स लई तां अपने टाइम के उगे अथलीट भी रहे ने 800-1500 मीटर रेस लाउंदे हुंदे सी किला रैपर दीआं खेडां ते दौड़दे हुंदे सी असी कई बार गल्लां करदे रहिंदे सी। स्पोर्ट्स दे शौकीन हमेशा ही सी। मैं 2008 दे विच डेपूटेशन ते जगरूप सिंह आणू कोले हॉकी दी अकैडमी च आया 3 साल उत्थे काम कीता उदों ही जगजीत सिंह दी दोस्ती जगरूप सिंह उहनां नाल होई। उहने देखिआ भी जरखड़ खेडां दा आधार अकैडमी बहुत वधिया काम चल रहा है बहुत वधिया बच्चे इत्थे खेडदे ने रिजल्ट भी दिंदे ने उदों तों ही वह इत्थे जुड़ गए। मेरा पिंड किला रैपुर सीगा जरखड़ मैं सेवा करता सी थोड़ा पिंड वालिआं नूं भी इंटरस्ट सीगा कि असी गुरविंदर नूं पिंड लै गए जी। फिर मैं जगरूप सिंह नूं कहा मैं यार मेरे पिछे पै मैं हॉकी लई काम करना चाहुंदा चलो इत्थे कर लिया उत्थे कर लिया कहिंदे कोई नहीं भाजी आपां इकट्ठे रहना जुड़दे रहना असी उत्थे हॉकी लई काम करदे रहे। इत्थे भी साडी पंजाब चो टीम फस्ट निकली जगजीत सिंह संधु साडे नाल सी जिथे भी असी टीमां लैके जाते सी वह साडे नाल जाते सी हमेशा बच्चों 500-1000 रुपया तो मैच जित के आना उन्होंने रिफ्रैशमेंट के तौर पर देना बेटा पुत्तों तगड़े रहो थापी दे देनी हमेशा खुराक खाओ चंगी ताकि तुम इंडिया चो मैडल लैके आओ असी मैडल टैली चो पछड़ते जाने जी तो घाट लगती है सानू दसो असी रल मिल के तुम्हारी कोशिश पूरी करा इन्नी अपनी आबादी आ करोड़ों के पर असी मैडलों के पिछे हाँ कहना मेरी एक ही इच्छा है कि साडे प्लेयर आ जिहड़े ओलंपिक चो मैडल लैके आ उदों तो ही मैं उत्थे किला रैपुर चले गया फिर जरूर उन्होंने मिलते रहना। जगजीत ने मैनू आख्या भी शायद कित जरखड़ तो नाराज़ होकर चले गए उन्होंने मैंने फोन किया नहीं गुरविंदर भाजी डूबरी ना बैठना मैं क्या जगजीत नाराजगी वाली कोई गल नहीं हैगी हॉकी ने तरक्की तो ही करनी ने जे दो टीम चंगी चलन गिया जाखड़ भी टीम बहुत बड़ी सोहनी चलती है किला रैपुर भी बड़ी सोहनी चलती है वो तो बच्चे निकल निकल के आएंगे आने वाले समय का भविष्य ने इंडिया जाएंगे फिर असं इकट्ठे विचर रहे हैं पर उस बंदे ने कद पिछे मुड़ के नहीं देखा बहुत छोटी उम्र से मैं परमात्मा अगे यही क्वेश्चन करता हूं भी 56-57 साल की उम्र कुछ नहीं होंगी यह जे स्पोर्ट्समैन मैं तो कहूँगा वो एक साडा अनमोल हीरा सी जिहड़ा साडे तो विछड़ गया बहुत ही अनमोल हीरा जिहदी हमेशा ही यह जे बंदे दी समाज नूं लोड़ रहिंदी आ पता नहीं इन्नी छोटी उम्र वो साडे तों क्यों तुर गया
क्यों सानू इत्थों ही नहीं आके पता नहीं लगता भी परमात्मा पता नहीं कित्थे लै जांदा। इहो जिहे चंगे बंदे देश नूं चंगी सेध दिंदे ने, हमेशा चंगी विद्या दिंदे ने, वो एक पढ़ाउण वाले टीचर ही नहीं सी, सगों समाज दे विच भी आले दुआले गुआंढियां नूं आले दुआले होर लोकां नूं चंगी सेध दीआं गल्लां ही दसदे सी, उसारू सूरत दीआं गल्लां ही दसदे सीगे। पता नहीं परमात्मा उन्हां नूं कित्थे लै गया, साथ संबंधियां नूं दोस्तां मित्रां नूं तां घाटा पिया ही है। उहदे माता जी साडे साडी भैण पवित्र कौर जी बच्चे मेरे इस परिवार नाल बहुत लगा रहे, बहुत मैं नेड़े दा रहा, अज बहुत ही ना पूरा होने वाला घाटा बने पिया हैगा। मैं परमात्मा अगे अरदास करदा बई हे परमात्मा साडी भैण नूं साडे माता जी नूं बच्चों सिर ते हाथ धरना, इन्हां नूं भाणा मन्नण दा बल बख्शना। ये सदमा जिहड़ा दुख आ झलना बहुत औखा, पर आपां समाज च आए हाँ, जे आपां डोल गए फिर बच्चों नूं आपां किवें तरक्की करावांगे। हले उन्हां दी पढ़न दी उम्र आ, पिछे जे बेटी दा विआह कीता, प्रौहणा भी चंगा मिलिया। मैं ही देखदा हुंदा वी परमात्मा ने घाट भी कोई नहीं छड्डी, पर इत्थे अगे पता नहीं साडे तों की गलती हो गई जां जगजीत सिंह तों की गलती हो गई, पर परमात्मा ने पता नहीं क्यों उन्हां नूं अपने कोल बुला लिया। बहुत छोटी उम्र सी, बहुत ही उसारू सोच वाले, बहुत ही दानी सज्जन। जरखड़ खेड मेले के प्रबंधकों ने उन्होंने वाइस चेयरमैन बनाया हुआ सी, और जद भी कोई गेमां बारे उन्होंने हुक्म लाते तो टेलीफोन की सहायता करते, फिरों करते और कोशिश करेंगे। मैं परमात्मा के यही अरदास करदा भी पिछे परिवार को भाणा मन का बल बख्शना। अज उन्होंने प्यार सदका ही इन्नी संगत इतने जुड़ी है, सारे सज्जन मित्र कट्ठे हुए हैं। सज्जना मित्रां नूं भी ये दुख नहीं भुलना, परिवार ले भी बहुत वड्डा दुख आ। हे परमात्मा उन्हां दी आत्मा नूं चरणां विच निवास देना, ते पिछे परिवार नूं पाक भाणा मन्नण दा बल बख्शना, ते इन्हां नूं हमेशा तरक्कियां ते लैके जाणा। थैंक यू, धन्नवाद। वाहिगुरू का खालसा, वाहिगुरू जी का खालसा। जगजीत सिंह दी बड़ी वड्डी मित्रता सी, इन्हां दी वदौलत दे कारण साडा दोस्ती दा सफर स्टार्ट होया वा। दुख साझा कर रहे हैं प्रिंसीपल संजीव थापर जी पी जी स्कूल, जिन्होंने रहनमई डेट जगजीत सिंह श्री संजू उस स्कूल के सिक्ख्या के खेत्र में सेवा कर रहे थे। श्री बलदेव कृष्ण जी वो परिवार के नाम दुख साझा कर पहुंचे ने। इस तो अलावा जरखड़ हॉकी अकैडमी के प्रधान सरदार जगेंद्र सिंह जी गरेवाल वो परिवार के नाम दुख साझा कर पहुंचे ने। सरपंच दुपिंदर सिंह जी पिंड जरखड़ और परिवार के नाल दुख साझा कर पहुंचे ने। इस तो अलावा साडे अकैडमी के जिन्हें भी सीनियर अहुदेदार ने, जिन्होंने सरदार शरणजीत सिंह जी तरीके, सरदार रणजीत सिंह जी दलेर पहलवान, कमेल सिंह जी, सरदार हरवान सिंह जी गिल, सरदार प्रगट सिंह कोल साहब, सरदार हरमिंदरपाल सिंह जी ਅਤੇ ਅਕੈਡਮੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਅੱਛੇ ਅੱਛੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸੰਧੂ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ। ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਫੁਰਕੋਟ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵੈਟਨਰੀ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ, ਉਹ ਅੱਛੇ ਅੱਛੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਡਾਕਟਰ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼ਾਹਪੁਰ, ਉਹ 2 ਮਿੰਟ ਲਈ ਆਉਣਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਨਗੇ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਅਤੇ ਨਿੱਘੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਪਵਿੱਤਰ ਕੌਰ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਪਤੀ ਸਰਦਾਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੀ ਹੋਈ ਸਮੂਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਆਦਰ ਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਨਾਲ ਫਤਿਹ ਅਰਜ ਕਰਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੈ, ਜਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਲਿਖਿਆ ਤੇਹਾ ਹੁਕਮ ਕਮਾਏ, ਘੱਲੇ ਆਵੇ ਨਾਨਕਾ ਸਦੇ ਉੱਠ ਜਾਏ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮੌਤ ਇੱਕ ਅਟਲ ਸੱਚਾਈ ਹੈ, ਜਾਣਾ ਹਰ ਇੱਕ ਨੇ ਹੈ, ਪਰ ਜਾਣ ਜਾਣ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦਾ ਬੜਾ ਅੰਤਰ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਬਾਹਰੀ ਲੰਮੀ ਆਜੂ ਭੋਗ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਕੁਦਰਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦੁੱਖ ਘੱਟ ਜਾਇਆ ਕਰਦਾ, ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਉਮਰੇ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਦੁੱਖ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ। ਰਹੀ ਸਰਦਾਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ, 57 ਸਾਲ ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹੀ ਉਮਰ ਆ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ,
कहना सौखा ते मनना बहुत औखा। जे उन्हां दी धर्म पत्नी कनी देखिए भाणा लाज कहना औखा। जेकर माता राजवंश कौर जी कनी देखिए कहना औखा। जेकर उन्हां दे बेटियां कनी वेखिए कहना औखा। उन्हां दी बेटी कनी वेखिए कहना औखा। सात संग जी जेकर उन्हां दे भरावां कनी देखिए तां कहना बहुत औखा। बहुत वड्डा दुख है, पहाड़ नूं वड्डा दुख है, एडा वड्डा दुख है। दुनिया के किसी पैमाने नाल मापिया नहीं जा सकता, अते ना ही शब्दां राही बयान कीता जा सकता। सतसंग जी बहुत वड्डा दुख है। थोड़े दिन पहला मेरे बजुर्ग पिता जी की मैथों 92-93 साल उम्र सी। असी कुछ दिन बाद बड़ा घाटा लग्या भी बहुत औखा। पर मैं सोच रहा कि सतसंग जी जेकर किसी का पति, जेकर किसी का बेटा, जेकर किसी का पुत थोड़ी उम्र चलिया जाए छोटी उम्र, तो सतसंग जी उन्हों का तो बड़ा ही बड़ा कहनी गल बहुत सौखी है। सरदार जरनैल सिंह होनी डॉक्टर साहब साडे महकमे च ने साड़ी हर रोज फोन से टच रहिंदे सी। उन्हें दस्या भी दिल्ली गुड़गांव ऑपरेशन कराया, पर दस्से भी हालत बहुत खराब है। हर रोज असी गल करते बहुत औखा। सतसंग जी इन्नी छोटी उम्र जाना, पिछे परिवार बिछड़ जाते, बड़ा औखा खराब हो जाता है, सारा सिस्टम बिगड़ जाता है। दस्या गया किला रैपर साहब ने दस्या कि किहो जे इंसान सी, एक बहुत वधिया लोगों नू खिडारियों नू पालन वाले, मुफ्त सेवा करने वाले, जिन्हां दे मन विच चाओ सी, जिन्हां ने लखां लोगों दीआं लखां परिवारां दीआं जिंदड़ियां बणाउणियां सी। जेकर इहा जिहा इंसान चलिया जावे सतसंग जी परिवार नू तां घाटा हुंदा ही है, नाल समाज नू बच्चियां नू लोगों नू बहुत वड्डा घाटा पिया, बहुत झलणा औखा। क्योंकि जेकर आपां देखदे आं दरख्त नालों आपां कच्चा फल भी तोड़ लईए सतसंग जी, दरख्त भी रिसदा। इस करके कहना सौखा। साड़ी पंजाब स्टेट वैटनरी इंस्पैक्टर एसोसीएशन वालों साढ़े धूरकोट साहब पहुंचे ने प्रधान साहब, सारिया वालों परिवार नाल डूंघे दुख का इजहार किया जाता है। बिरथी कदे ना जाए जानकी अरदास, अरदास तो उत्ते कुछ नहीं रह सकता कहा जा सकता। इनिया बेनतियां करते हुए परिवार का दुख साझा करते हुए फतेह अर्ज करदा, भुलां चुकां की माफी बुलाओ। फतेह वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। डॉक्टर सरबत सिंह जी परिवार के नाम दुख साझा कर रहे हैं। सरदार बेअंत सिंह जी जस्सी वैटरन यूनियन दर्जा चार के जिन्हें भी आगू मेला गुरदासपुर दीप भाई साहब ने सारे का ही परिवार वालों धन्यवाद। इस तो अलावा सरदार अजीतपाल सिंह जी नारंगवाल वह भी परिवार को दुख साझा कर रहे हैं। एक्साइज विभाग तो बहुत सारे अधिकारी, बहुत सारे कर्मचारी आए ने परिवार वालों, उन्हों का भी धन्यवाद किया जाता। मैं बेनती करूँगा डॉक्टर गुरदीप सिंह जी बासी कि वह 2 मिनट लिए सरदार जगजीत सिंह जी संधूर सरदा को भेट करे। अंत में रतन सिंह जी कमालपुरी आइया संगत परिवार वालों धन्यवाद। एसोसीएशन वालों सोख संदेश आया वा। इस तो अलावा लाला चक नारायण दीन दुनिया के मालिक जुगो जुग अटल कलयुग के पोहित नाम के इतिहास साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की पावन के पवित्र गोद में सुशोभित गुरु प्यारी सतसंग जी आओ गुरु फतेह प्रवान करो। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। सतसंग जी जेहा चिरी लिखिया तेहा हुक्म कमाए कले आवे नानका सदे उठी जाए दे महावाक अनुसार। साढ़े बहुत ही सत्कारयोग वीर सरदार जगजीत सिंह जी संधु जिन्हें अपनी सुवासां की पूंजी लेके आए सन, वह अपने सुवासां की पूंजी पूरी करके गुरु चरणों में जा बैठे। गुरु पर जाना तो सामने है, जो आया सो चल सी सब कोई आई वाली, पर सानू नहीं पता क्या जाना कि वो मरेंगे कैसा मरना होए। गुरबाणी नाल ही तो दिंदी है जेकर सहब मानना विसरे तो सहला माना। मैं तो पहला
सारे बहुत ही सत्कारयोग बुलाए दिया ने सरदार जगजीत सिंह जी संधु बारे उन्होंने जीवन बारे चानना पाया है क्योंकि यह जे इंसान विरले इंसान होंगे ने जिहड़े इस दुनिया ते आउंदे ने। तीन प्रकार के लोग इस दुनिया ते आउंदे ने, एक वह होंगे ने जिहड़े अपने परिवार की पालना पोषण करते, दूसरे वह होंगे ने जिहड़े समाज की सेवा करते ने, तीसरे वह होंगे ने जिहड़े धर्म की सेवा करते ने। सरदार जगजीत सिंह संधु के तीन गुण सन। जिस तरह दस्या कि सारे सकत्तर साहबान जिहड़े कि सरदार जगरूप सिंह जी जरखड़ जरखड़ हाकी अकैडमी के वाइस चेयरमैन सन, सरदार जगजीत सिंह जी संधु और साथ संगी एक जगजीत सिंह संधु नहीं सन, एक बहुत बड़ी संस्था सी जो असि इस संस्था बचो अज हाथ धो बैठे। सत्संग जी दुनिया के बहुत लोग आते हैं पर विरले इंसान होंगे ने जो अपनी इतने छाप छड़ भी जाते हैं। साड़ी भैन पवित्र कौर जी छोटी जी फलवाड़ी दो सुपुत्र गगनदीप सॉरी नवजोत ते नवजोत अते सुपुत्री गगनदीप वो छोटी जी फलवाड़ी सी, बहुत बड़ा दुखदा परिवार को जो अदवाटे छड़ के चले जाए उन्होंने सत्कार माता जी माता रजवंत कौर जी सानू पता कि अज असी दिल से पत्थर रख के उस आत्मा को तोरिया है। जदों बुढ़े माँ प्यो के मोढ़िया से बुद्ध की आखी उठती है ना उस टाइम पता लगता है आप सारे ने दुख साझा करने आए हैं, दुख साझा करके चले जाना पर इस परिवार को हमेशा ही उसकी याद रहेगी और उस मां को उस बच्चों को उस धर्मपत्नी को जिन्होंने बहुत बड़ी सेवा भी की है पर परमात्मा मौजूद नहीं सन। सत्संग जी आप सारे बैठे हाँ सिर्फ दो मिनट समा लैके तो मैं क्षमा मंगनी है कि जिस तरह आप अब साड़िया भैन साढ़े वीर बजुर्ग सारे बैठे ने मैं समझदा कि शादी तो इंसान की होंगी है पर जिहड़िया सोगमय शादियां होंगे चार शादियां होंगे इंसान दी जदों इंसान अपना शरीर छड़ के इस दुनिया तो जान लगता है पहली पत्नी को चले जाता है भगवान ने मैं इस दुनिया तो जाना कि तू मेरे नाल चलेगी, उसने कह दिया कि नहीं मैं तेरे नाल नहीं जा सकता, बड़ा हैरान परेशान होना दूसरी पत्नी को चले जाता है। भगवान ने मैंने पहले जवाब देता कि तू मेरे नाल चलेगी, उसने कह दिया कि नहीं मैं भी तेरे नाल नहीं जा सकता, बड़ा रोंदा कटाउंदा तीसरी पत्नी को जाता है। भगवान ने मैंने दोनों ने जवाब दे दिता कि तू मेरे नाल चलेगी, उन्होंने कहता अगर उन्होंने जवाब दिता मैं भी तेरे नाल जा नहीं सकती पर जावांगी शमशान घाट तक जावांगी उस तो बाद नहीं तेरे नाल, बड़ा रोंदा कटाउंदा हथले मारता चौथी पत्नी को चले जाता कि भगवान ने मैंने तेरे ते आसा सारे ने जवाब दिता तेरे मेरे नाल जाना, उसने कहा ठीक है मैं तेरे नाल चला। गुरु पर कहिया चार शादियां साड़ियां, पहली शादी साड़े शरीर दे नाल है, शरीर चले जाता है आत्मा चले जाती है शरीर रह जाता है, दूसरी शादी साड़ी धन दौलत शोहरत जो कमाई है वह इत्थे रह जाती है इंसान चले जाता, तीसरी शादी साड़ा समाज साढ़े भैन भरा चाचे ताए जो भी ने असी शमशान घर तक जाके आए उन्होंने दाबू लाके ना नहीं जा सकते, चौथी शादी इंसान ने जो इतने रह के माड़े काम किए हो चंगे काम किए वो इंसान के नाल जाते हैं। अज का एक खाका माता अकाश ये दर्शा रहा कि सरदार जगजीत सिंह जी संधु इस दुनिया तो किस तरह गए ने और सारे लोगों नेक काम करके गए ने, तो इन्होंने सानू अज सिक्ख्या भी लेनी चाहिए है। ठीक है कि दुख से सुख दुनिया से आते हैं, दुख सुख दो कपड़े पहने आए मनुख दुख ते सुख दोने कपड़े ने पर परमात्मा मंजूर वो ही होंगे जो उन्होंने परमात्मा वालों जो उसमें आदि बख्शिश की गई है उसको इंच बाहर नहीं जा सकता। तो सत्संग जीओ नागे आवन नागे जाना हर हुक्म पाया गया की जाए जिसकी वस्त सोई लै जाएगा रोज किसी सोगी असी रोज नहीं कर सकते, उस परमात्मा की अरदास बेनतियां जुड़िया कर सकते हैं। आप सारे नाल के अरदास की है कि संबद्ध साहा लिखे मिलकर पाओ तेल देहो सजन सीसरिया जो गोविंद सह सुमेल
हे सच्चे पातशाह उस विछड़ी नूं इस दुनिया के आ करके उसको कोई अवज्ञा भी होगी कोई गलती भी होगी उन्होंने ना चेता दे अपने चरणों में निवास देना पिछो परिवार को भाड़ा मन का बल बख्श करना और सत्संग जीओ आप सारे ने दूसरे मित्रों पहला जगरूप सिंह जाखड़ जिन्होंने दसिया कि अलग अलग महान शख्सियत धार्मिक सियासी आगू सारे आए ने और अपनी खादी लगा के गए हैं जिथे सरदार रणजीत सिंह जी बिटू मैंबर पार्लियामेंट और उन्होंने सरदार श्री भारत भूषण जी आशू MLA जिहड़े कि विरोधी धिर नेता ने उन्होंने भी संघ के नाल हाजिर होने की अरदास नूं बेनती की उन्होंने को मैं श्रद्धा के रूप भेट करता और सारे जिथे जगजीत सिंह जी संधु पढ़ाते सन उस समुचा स्टाफ संदीप थापा जी प्रिंसीपल साहबान उन्होंने समुचा स्टाफ इतने आया है कल जगजीत सिंह संधु के परिवार को नहीं जिथे वो पढ़ाते सन उस स्कूल में भी बहुत बड़ा घाटा पाया और सत्संग जी आओ इस दुनिया के जो जो दिस है सोई जोड़ा जोड़ा शादी गमी ते दुख सुख दोवें मेल अते विछोड़ा मिलन लग्या खासा समेंडा विछोड़ा करना झोड़ा इस दुनिया के सब तो बंदे आ सब तो बड़ा विछोड़ा सब तो बड़ा विछोड़ा सो इन्हें कहने स्वर द्वारा फिर परमात्मा के दास बेनती करते हैं सच्चे पातशाह इस विछड़ी नूं तनां नूं मार देना पिछो परिवार नूं भाड़ा मन दा बख्श करना परिवार नूं हुक्म होया कि जिन्ने भी सत्कारयोग धार्मिक शख्सियत सियासी शख्सियत पंच सरपंच साहबान इलाके के निवासी जिहड़े इस इलाके च रहिंदे ने और साडे सज्जन मित्र सारे साख संबंधी जिन्ने भी आए परिवार वालों घुटान खूब धन्यवाद किया जाता है और परिवार वालों बेनती है कि सारी संगत ने लंगर छक के जाने की कृपालता करनी है यही सच्ची सच्ची संधारी होगी दो चीजा सामने की लोड़ है एक धरती बिथरे पानी को दूजी गुफ की रानी जिस दुनिया चीजें सामने मैं कहना सच्ची सच्ची संधारी होगी इन्हें कहता है दास गलत अल्फाज में कर गया हो गुरु साहब के संत बख्शण है इन्हें कहना खुद जा चुका वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतह सरदार हरविंदर सिंह जी कोलका साहब सीनियर आगू आम आदमी पार्टी उन्होंने शोक संदेश सरदार अवाब सिंह गरवाल लेके आए हैं परिवार वालों सारिया शख्सियतों का सारे ही संतावान का धन्यवाद किया जाता है वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी।